हेलो, बोला यार, रास्ता में ही गाड़ी चलाओ थे बोला। अरे यार कुछ बोलबे, गाड़ी चलाओ थे रास्ता में भीड़ जाए बताओ क्या। बस तेरी बहन के बुढ़ में चाचा चाचा करता है, भोसड़ी से बोलत नहीं है। अरे बोलबे भोसड़ी वाले कौन है रे? कहा यार बताओ क्या, तेरी बहनी के 14 चाचा चाचा करता है तेरी बहन के बुढ़ में। तोरी बहन के 14 लंबिया घोर चौथ भोसड़ी के बाली ने मादर चो चाचा कहर वही चौधरी की बहन चौधरी चाचा। तोर बहन जवानी है कि बुढ़ापा बे? ये बताओ कई साल का है तेरी बहन के बुढ़ में?